आज हम जा रहे हैं यहाँ पे कुछ बस को पकड़ने के लिए, ठीक है ना। सो अभी आगे चलकर आपको दिखाते हैं। तो पकड़ने के जा रहे हैं। अब ये क्या है ये देखा, आज हम चिड़िया पकड़ते हैं। ये देखा क्या है जाल, ये देखें इसको क्या करेगा। सो मैं चिड़िया पकड़ूंगा। सो अभी चलते हैं, आपको दिखा रहे हैं। तो हम अभी जा रहे हैं यहाँ पे करीब इस ताकत में चिड़िया है, ठीक है, उसको पकड़ेंगे। तो अभी तू भी पीछे है ना, आराम से आना, ठीक है। तो इसको चिड़िया आएगा। कैमरामैन भी है, अभी दिशा नहीं है। तो एक और नए वीडियो के साथ मैं वासुदेव और वो मीर हैं। तो सपोर्ट आगे करें, वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।